बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। हेलो जी, यो ब्रो, वी आर बैक विद अनदर वीडियो। यो ब्रो, अगर कोई हमारे चैनल पर नया है तो उसको जल्द से जल्द जाके सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट कर दे। यो ब्रो, आपको आज की ताज़ी अपडेट देते चलें कि अभी घर वालों ने मुझे बोला सब्ज़ी लेके आओ, तो अभी जो है ना मैं सब्ज़ी लेने जा रहा हूँ और फिर हम सब्ज़ी लेके घर देते हैं और फिर हमने उसके बाद दूसरा काम ये करना है कि हमारी जो बाइक है ना हमने उसको ज़रा रेडी कराना है, ठीक है। तो अभी चलते हैं, हम सब्ज़ी लेते हैं और घर देते हैं, फिर हम उसके बाद में बाइक लेके चलते हैं शॉप पे, ठीक। यो ब्रो, अभी हमने जो है सब्ज़ी ले ली, तो इब्राहिम ने पकड़ी हुई है सब्ज़ी, तो अभी जो है ना हम घर देते हैं और फिर चलते हैं ना। अभी जो है ना हम घर सब्ज़ी देते हैं और फिर चलते हैं बाइक सही कराने। मैं और इब्राहिम जाएंगे दोनों मिल के, ठीक है। ठीक है। यो ब्रो, फाइनली हम दुकान पे आ चुके हैं और हमारी बाइक जो है ना इस टाइम रेडी हो रही है। यो ब्रो, ये लाइट करवाई है एंड उसके बाद ये करवाया है, ठीक है। बस यही करवाना था। ये क्या है? यो ब्रो, फाइनली अभी जो है ना हम बाइक तैयार श्यार करा के रेडी शेडी करा के घर आ गए हैं, तो हमें मिला है जी अभी बेबी। बेबी क्या हाल है? ठीक हूँ। ठीक हूँ? क्यों ठीक हो? ठीक हो? ठीक हूँ। ठीक हूँ, अच्छा। इधर आए ना, मेरी बात सुनो। अच्छा ये बात बताओ, स्कूल क्यों नहीं जा रहे? छुट्टियां ही हुई हैं? अच्छा, छुट्टियां ही हुई हैं। जरा गाली तो निकाल। नहीं निकाल लो ना। नहीं निकालनी। फिर मैं तुम्हें ना 10 रुपए दूंगा, गाली निकालो। क्या? यो ब्रो, फाइनली अभी जो है ना बेबी ने हमें गाली सुना दे, तो ये लो बेबी आपका नाम 10 रुपए। चलो बाकी जो चीजें लेके फटाफट जाओ, बाकी हो। यो ब्रो, आज का व्लॉग यहीं तक था। सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलेगा। हमें दीजिए इजाजत, अब हम मिलते हैं जी नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।